यह सैंड ब्राउस जो अपने पंखों से अपने बच्चों को पानी पिलाता है, लेकिन दिक्कत यह है कि यह सैंड ब्राउस भयंकर सूखे में अपने बच्चों को जन्म देता है, जहां आसपास कहीं भी पानी का स्रोत नहीं होता है। जिससे इन्हें पाने के लिए 20 से 30 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है, और जब ये पानी के पास पहुंच जाते हैं तो यह पीठ और छाती के पंखों को पानी में डुबोकर एक ही बार में 15 से 20 ml पानी भर के तेजी से अपने अपने घोंसले की ओर उड़ते हैं, ताकि पानी सूखने से पहले बच्चों तक पहुंचाया जा सके। चूजे भीगे हुए पंखों से पानी चूस कर अपनी प्यास बुझाते हैं। गाइस, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।